आप सभी मित्रों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं वैद्य गोपाल शर्मा। आजकल ये बहुत देखा जाता है कि लोगों की हड्डियां उठते बैठते चट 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 बोलती हैं। वो लोग सोचते हैं हमारी हड्डियां कमजोर हो गई हैं, हमारी हड्डियों में कैल्शियम खत्म हो गया है। तो इससे बचाव हम कैसे कर सकते हैं? हमें एक गिलास गुनगुना दूध लेना है रात को सोते समय, उसमें 2 चुटकी जायफल का पाउडर मिलाना है और उसको बैठ के सिप मार मार के पीना है। आप देखेंगे 7 से 8 दिन बाद ये चट चट की जो आवाज आती है बंद हो जाएगी और घुटनों में जो दर्द है वो भी खत्म होगा। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे अपना प्यार ऐसे ही देते रहें। बाय बाय।